छोड़िए, गहरी सांस, छोड़िए। मेरी तरफ करवट ले लीजिए। आगे दी, थोड़े और आगे दी, बस। आप पीछे कर लीजिए। बॉडी एकदम लूज छोड़नी है। गहरी सांस लीजिए, छोड़िए, सीधे हो जाइए। पैर एकदम लूज छोड़ना है आपको, ऐसे करना। ये भी लूज छोड़िए एकदम। आराम से करवट लेके खड़े हो जाइए और बाहर तक घूम के आइए। अब बताइए आपको कैसा फील हो रहा है।